नमस्कार, वेलकम बैक टू योर ओन चैनल। आप देख रहे हैं डाइटिशियन लक्ष्मी डॉक्टर विनीत और मैं हूं आपकी अपनी डाइटिशियन एंड मास्टर ऑफ फार्मेसी लक्ष्मी यादव। हमारे इस चैनल पर हम बात करते हैं फूड्स, मेडिसिन, प्रोडक्ट रिव्यू और डाइट प्लान के बारे में। तो अगर अभी तक आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब अवर चैनल एंड शेयर विथ योर फ्रेंड्स एंड फैमिली। ब्रोमहेक्सिन सिरप के बारे में, जी हाँ, आप में से किसी न किसी ने कभी ना कभी खांसी के लिए इस सिरप का उपयोग ज़रूर किया होगा। इसके अलग अलग ब्रांड हैं मार्केट में। अभी जो आप पिक्चर देख रहे हैं वो इप्का का है। आप चाहें तो दूसरे ब्रांड का, दूसरी कंपनी का भी ये सिरप खरीद सकते हैं। आज हम बात करेंगे ब्रोमहेक्सिन सिरप की, कैसे यूज़ करते हैं, क्या यूजेस, क्या साइड इफ़ेक्ट, कैसे ये काम करता है, सारी जानकारी हिंदी में देखेंगे ताकि आप समझ सकें और दूसरों को भी समझा सकें। ये जो ब्रोमहेक्सिन का सिरप है ये म्यूकस को पतला और ढीला करती है, जिसकी वजह से खांसी में जो बलगम होता है वो आसानी से बाहर निकल आता है। जी हाँ, ये एक म्यूकोलाइटिक एजेंट है और यह म्यूकस को पतला करती है, जिसकी वजह से कफ और बलगम आसानी से आपके शरीर से बाहर निकल जाते हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं डोजेस के बारे में। तो जो ब्रोमहेक्सिन का सिरप है उसके एडल्ट डोज जो हैं वो 10 ml दिन में 3 बार, जी हाँ, दिन में 3 बार दिया जा सकता है। बात करें बच्चों की, यानी कि 6 से लेकर के 12 साल तक के जो बच्चे हैं उनके डोज की, तो वहाँ पर डोज 5 ml हो जाता है। वो भी दिन में 3 बार उनके खाना खाने के बाद दिया जाता है। और छोटे बच्चों की बात करें, जहाँ 2 से 5 ईयर्स तक के बच्चे हैं, वहाँ पर 2.5 ml दिया जाता है। 2 बार या 3 बार, ये आपके डॉक्टर की एडवाइस पर निर्भर करता है। ध्यान रहे, ये दवा हमेशा आपके डॉक्टर की सलाह से ही लेनी है। एक बात का और ध्यान रखें कि 14 दिन से ज़्यादा इस दवा का उपयोग बिना डॉक्टर की सलाह के ना करें। हमेशा आपके खाना खाने के बाद लें और बॉटल को यूज़ करने से पहले प्रॉपरली शेक कर लें। जी हाँ, बॉटल पे लिखा भी रहता है शेक वेल बिफोर यूज़। चलिए अब इसके साइड इफ़ेक्ट देख लेते हैं। ओकेशनल साइड इफ़ेक्ट आते हैं, जैसे कि आपको स्किन पे रैशेस हो सकते हैं, नोज़िया, स्वेटिंग, इंडाइजेशन, हेडेक, सिर भारी लगना, कुछ लोगों को डायरिया भी होता है। ये सारे इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। अगर ऐसे कोई भी सिम्टम या लक्षण आपको देखने को मिलते हैं तो ज़रूर आपके डॉक्टर और फार्मासिस्ट से संपर्क करें। आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगली वीडियो में फिर से मिलते हैं किसी नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।